में आफत की बारिश, बीएमसी का अलर्ट, घरों से ना निकले बाहर। मुंबई में मंगलवार रात हुई भारी बारिश के कारण जगह जगह जल भराव की स्थिति पैदा हो गई है, जिससे स्थानीय ट्रेन सेवाएं बुरी तरह प्रभावित हुई है। मंगलवार दोपहर से शुरू हुई इस बारिश का असर लोकल ट्रेन सेवाओं पर भी पड़ा है। बृहन मुंबई नगर निगम ने शहर के कई हिस्सों में अत्यधिक जल जमाव और भारी वर्षा के बाद आपातकालीन सेवाओं को छोड़कर सभी प्राइवेट और सरकारी प्रतिष्ठानों के लिए अवकाश घोषित किया गया।